हे गाइस, दिस इज सार्थक एंड यू आर वाचिंग मोडेक्स टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, बात नहीं करूंगा एक्चुअली, आप लोगों को दूंगा मैं एक सीपीयू बाइंग गाइड। जी हां यार, बहुत सारे लोग कंफ्यूज्ड होते हैं, भाई कौन सा प्रोसेसर जाके बाय करूं, एएमडी का लूं या इंटेल का लूं, सस्ता लूं महंगा लूं, क्वाड कोर लूं हेक्सा कोर लूं, कितने कोर्स का सीपीयू लूं, किस रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो सारे डाउट्स इसी वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को क्लियर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को यार एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है, तो अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इन्हीं सब चीजों के अंदर तो डेफिनेटली करो यार चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाओ उस बेल आइकन को भी, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। और इस वीडियो को लाइक मैंने रखा है 200 लाइक्स, तो 200 लाइक्स तक इस वीडियो को यार जरूर पहुंचा देना। तो अब हम बढ़ते वीडियो में आगे और बात करते हैं कि आपको आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा प्रोसेसर बाय करना चाहिए। इसी वीडियो में मैं कुछ टर्म्स का यूज करने वाला हूं, जैसे कि कोर्स और थ्रेड्स। तो कोर्स और थ्रेड्स को पहले हम समझ लेते हैं वो क्या होती हैं। देखो, प्रोसेसर के अंदर आपने सुना होगा ये क्वाड कोर प्रोसेसर है, ये हेक्सा कोर प्रोसेसर है, यानी इसके अंदर 4 कोर है, 6 कोर है, 8 कोर है, इवन अब तो मेन स्ट्रीम के अंदर 12 कोर्स तक आ चुके हैं। ठीक है, तो एक्चुअली कोर्स का काम क्या होता है? कोर्स होते हैं हमारे, मतलब एक समझ लीजिएगा, किसी प्रोसेसर के अंदर 4 कोर है, तो लगा लो जैसे एक घर को बनाने के लिए हमने 4 मिस्त्री लगा दिए, तो ठीक है, तो घर क्या होगा, जल्दी बनेगा। अगर हम 6 कोर्स होंगे यानी 6 मिस्त्री होंगे एक ही घर को बनाने में, तो वो घर जल्दी बनेगा। अगर 8 कोर होंगे यानी 8 मिस्त्री होंगे तो और ज्यादा जल्दी बनेगा। तो ऐसे ही सेम केस आप लगा लो, मतलब बहुत ही घटिया एग्जांपल दे, बट यार समझ जाओ इस चीज से। ठीक है, अगर मैं एक कोर के अंदर, एक प्रोसेसर के अंदर ज्यादा कोर्स लगा दूं, तो जो हमारे टास्क आते हैं उनको एग्जीक्यूट करने के लिए ज्यादा कोर्स होंगी। ठीक है, तो ज्यादा कोर्स होंगी, तो जो हमारी कोर का काम होता है ना, वो एक्चुअली ये होता है कि वो इंस्ट्रक्शंस को लेके एग्जीक्यूट कर दिए, ताकि जो भी हमने टास्क दिया अपने कंप्यूटर को, अपने प्रोसेसर को, वो उसको कंप्लीट कर सके। तो ज्यादा कोर्स होंगे तो ज्यादा, मतलब मिस्त्रियों के बीच में काम बढ़ जाएगा। ठीक है, ज्यादा कोर्स के बीच में काम बढ़ जाएगा तो जल्दी काम हो जाएगा। तो ज्यादा कोर्स होने से यही ज्यादा फायदा होता है कि हमारे जो काम होते हैं वो सीमलेसली होते रहते हैं प्रोसेसर के अंदर। अब थ्रेड्स क्या होते हैं? आपने सुना होगा 6 कोर 6 थ्रेड, 6 कोर 12 थ्रेड। अगर हर एक कोर के पास एक थ्रेड है, तो इसका मतलब हर एक कोर के पास मतलब एक हाथ है। जैसे मिस्त्री है, मिस्त्री के पास एक ही हाथ है घर बनाने के लिए। तो अगर मैंने 6 मिस्त्री लगाया, 6 के 6 मिस्त्री पे 6 ही हाथ हैं, मतलब एक एक हाथ है हर एक मिस्त्री पे, तो एक एक हाथ से ईंट रखेगा ना, तभी तो घर बनेगा। अगर मैं सबके पास 2-2 हाथ दे दूं, यानी डबल थ्रेड कर दूं, 6 कोर 12 थ्रेड, तो घर जल्दी बन जाएगा। तो ऐसे ही आप समझ जाओ कि जो हमारा कोर होगा उसके पास अगर डबल थ्रेड होगी, तो डबल थ्रेड के थ्रू जो हमारा डेटा होगा वो पास ऑन होता रहेगा हमारी कोर्स के थ्रू। जैसे मान लो एक थ्रेड से जो हमारा इंस्ट्रक्शन है वो जा रहा है, एक से एग्जीक्यूट होकर वापस आ रहा है। तो अगर ज्यादा थ्रेड होती है ना, तो उसका यही फायदा होता है कि जो हमारा डेटा पास ऑन होता है ना हमारे कोर्स के बीच में, वो ज्यादा फास्टली होता रहता है। ठीक है, ये सब चीजें समझ में आ गई। भाई बहुत घटिया एग्जांपल देके समझाया, बट यार समझ में आ गया होगा डेफिनेटली, बहुत ज्यादा बढ़िया तरीके से समझाया है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं और बात करते हैं कि हर एक प्राइस रेंज के हिसाब से मैं आपको सीपीयू सजेस्ट करूंगा। ठीक है, कि आप ये सीपीयू ले सकते हो, वो ले सकते हो, ये ले सकते हो, वो ले सकते हो, और किस रिक्वायरमेंट के लिए ले सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं 5000 रुपए से नीचे हमारे कौन से प्रोसेसर आते हैं। धीरे धीरे प्राइस को इंक्रीज करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं 5000 से नीचे हमारे कौन से आते हैं। पेंटियम का G4560 आता है और हमारा एथलॉन 200GE आता है। अब ये दोनों प्रोसेसर किस वर्क के लिए आपको लेना है? ये आपको गेमिंग के लिए बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करना है। इनको आपको सिर्फ तभी बाय करना है अगर आपको ऑफिस जैसा काम करना है, मतलब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस चलाना है, टैली चलानी है, बेसिक सॉफ्टवेयर ऑफिस में रखा हुआ है, अपने किसी वर्कर को देना है कि भाई बेसिक बस टैली के ऊपर काम कर ले। इन कामों के लिए बहुत है, मोर देन सफिशिएंट है। 3300 रुपए का हमारा एथलॉन 200GE आ जाता है और लगभग 4000 रुपए का हमारा पेंटियम G4560 आ जाता है। तो इन कामों के लिए ये प्रोसेस ठीक है। और इन दोनों ही प्रोसेसर्स के अंदर हमें 2 कोर और 4 थ्रेड मिलते हैं, तो मोर देन इनफ है यार। टैली जैसे काम के लिए इससे ज्यादा की रिक्वायरमेंट भी नहीं होती है। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं बिलो 10,000। ठीक है, 5000 से 10,000 के बीच में हम कौन से प्रोसेसर को कंसीडर कर सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं हम i3-9100F की। जी हाँ, इंटेल की तरफ से आता है कोर i3-9100F। ये 4 कोर 4 थ्रेड का सीपीयू है। ये भाई इतना कमाल का सीपीयू है ना, 6000 रुपए का ये आता है, लगभग 6 या फिर 6500 रुपए का मिल जाएगा। बहुत कमाल का प्रोसेसर है अगर आपको बहुत बजट के अंदर रहते हो गेमिंग करनी है। जी हाँ, इसकी आईपीसी काफी बेहतरीन
बेहतरीन है। और ये जो आप लोगों को फ्रेम रेट निकाल के देगा ना, क्योंकि इसकी सिंगल कोर जो परफॉर्मेंस है वो काफी बढ़िया होती है इंटेल की, आप लोगों को पता ही है। खैर थर्ड जनरेशन के आने के बाद अब राइजन की भी बढ़िया हो गई, बट फिर भी i3 9100F की काफी बढ़िया। और अगर आप i3 9100F के साथ एक GTX 1660 सुपर जैसा अगर आप एक ग्राफिक कार्ड भी लगा देते हो, RX 570 हो गया है ना, ऐसा कोई ग्राफिक कार्ड लगा दे, बहुत बढ़िया आपकी गेमिंग करवा देगा, मोर देन एनफ आपको परफॉर्मेंस दे देगा। ठीक है, आपको इससे ज्यादा की रिक्वायरमेंट भी नहीं होगी और आराम से आपके गेम से चलवा देगा। अब हम बात करते हैं एक और प्रोसेसर की जो कि आता है इसी प्राइस ब्रैकेट के अंदर, जो कि हमारा Ryzen 1600। जी हां, AMD का Ryzen 5 1600 ये आता है लगभग 9,500 रुपए का। ये बहुत ही ज्यादा कमाल का प्रोसेसर है जिन लोगों का एडिटिंग वाला ज्यादा काम है। जी हाँ, एडिटिंग में उनका ज्यादा काम है। अगर आपको चलाने कोई भी ऐसा काम जिसके अंदर ज्यादा वर्कलोड लगेगा, सीपीयू के ऊपर ज्यादा लोड पड़ेगा, जैसे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूं, वीडियो एडिटिंग करनी है, 3D एनिमेशन करनी है, लाइव स्ट्रीम करनी है, ठीक है, ऐसे कामों के लिए आपको ये प्रोसेसर काफी बढ़िया रहेगा, क्योंकि उसके पास है 6 कोर 12 थ्रेड। जी हाँ, अगर आपको सिर्फ गेमिंग करनी है तो आप जाओ i3 9100F के पास, और अगर आपको ज्यादा काम है एडिटिंग का, एडिटिंग ज्यादा करनी, गेमिंग ओकेजनली बहुत कम करनी है, तो आप जाना Ryzen 1600 के साथ। काफी बढ़िया प्रोसेसर है दोनों इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं बिलो 15,000 में हमको कौन से प्रोसेसर बाय करने हैं या कौन से कंसिडर करने हैं। 10 से लेके 15,000 रुपीज के बीच में हमारे आ जाते हैं लगभग, हमारा आ जाता है i5 9400F, Ryzen 5 3500, Ryzen 5 2600। जी हाँ, i5 9400F और Ryzen 5 3500 दोनों के ही अंदर हमें 6 कोर 6 थ्रेड मिल जाते हैं, और दोनों ही प्रोसेसर बहुत ज्यादा यार कमाल के हैं अगर आपको करनी है गेमिंग। जी हाँ, इन दोनों की ही आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी लगभग नेक टू नेक मिलेगी, बिल्कुल बराबर हर एक गेम के अंदर। बहुत कम FPS ऊपर नीचे होंगे दोनों के अंदर, मतलब बहुत ज्यादा कोई जैसा खास डिफरेंस नहीं है गेमिंग के अंदर। और मैं तो आपको बताऊंगा Ryzen 5 3500 के साथ ही जाओ, क्योंकि काफी ज्यादा यार हमको एडवांटेजेस देता है ओवर दी कोर i5 9400F। इसके ऊपर एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है कि क्यों आपको 3500 के साथ जाना चाहिए ना कि 9400F के साथ। ये वीडियो देखनी है तो इसकी लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे रहा हूं, जाके देख लेना, पहले ही देख लो फिर वो देख लेना, बहुत बढ़िया वीडियो है वो भी। ठीक है, और एक प्रोसेसर और आता है इसके अंदर जो कि हमारा Ryzen 5 2600। जी हां, बहुत ही ज्यादा यार कमाल का प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड लाता है। मैंने एक Ryzen 1600 बताया था आपको इससे पहले, यह है Ryzen 2600 2600। इसकी थोड़ी सी IPC इससे ज्यादा अच्छी है, थोड़ी सी इसकी कोर क्लॉक्स ज्यादा अच्छी हैं इससे। तो अगर आप गेमिंग जैसा काम करते हो, एडिटिंग जैसा काम करते हो, तो आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस इन कंपैरिजन टू Ryzen 5 1600 ये हमें दे देगा। तो अगर आपका एडिटिंग जैसा काम ज्यादा है, गेमिंग कम करनी है, ओकेजनल करनी है, तो आप इसके साथ जाना। और अगर आप सिर्फ गेमिंग करनी है, सिर्फ और सिर्फ गेमिंग, तो i5 9400F और Ryzen 5 3500 के साथ आप जा सकते हो। काफी बढ़िया प्रोसेसर्स हैं। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं बिलो 20,000 वाले प्राइस ब्रैकेट के बारे में, यानी 15 से लेके 20,000 रुपए के बीच में कौन से सीपीयूज आते हैं। तो यहां पर आते हैं हमारे Ryzen 5 3600 चुम्मा प्रोसेसर। भाई क्या प्रोसेसर बनाया है भाई AMD ने, सारे काम कर देता है भाई। आपको गेमिंग करनी है वो भी करवा देगा एकदम बढ़िया वाली, और अगर आपको एडिटिंग जैसा काम करना है, प्रोडक्टिविटी वाला काम है, वो भी करवा देगा। ऑलराउंडर प्रोसेसर है, एकदम बजट के अंदर रहते हैं, और जिस प्राइस के ऊपर आता है जो कि 16,500 रुपए, एकदम भाई टोटली वर्थ इट वाला प्रोसेसर है। तो आप इसको डेफिनेटली बाय करना अगर आपको गेमिंग भी करनी है, एडिटिंग भी करनी है, और अगर आप पैसे खर्च कर सकते हो तो 16,500 रुपए का बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर है ये। एक प्रोसेसर और आता है जो कि हमारा Ryzen 7 2700, ये हमें 20,000 रुपए का मिलता है, एग्जैक्ट 20,000 का। और इसके अंदर हमें 8 कोर 16 थ्रेड मिलते हैं। राइजन की सेकंड जनरेशन का बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर है, 8 कोर 16 थ्रेड के आप लोगों को पूरे मजे ये दिलवा देगा। एडिटिंग जैसे काम के अंदर भाई मक्खन होगी आपकी एडिटिंग, कोई भी 3D वर्कलोड वाला काम दे दो एकदम मक्खन तरीके से आप लोगों को करके दे देगा। एक प्रोसेसर और आता है जो कि Ryzen 7 1700, और वो लगभग 16,000 का मिलता है, लगभग इससे 4,000 रुपए सस्ता है। लेकिन आपको ये लेना चाहिए, अगर आप भाई 16,000 तक खर्च कर पा रहे हो ना, तो मेरे हिसाब से फिर आपको 20,000 तक अपने आप को शिफ्ट करना चाहिए, क्योंकि अब 1700 लेने का इतना फायदा नहीं बनता। लेकिन फिर भी आप ले सकते हो। कब ले सकते हो उसके बारे में मैंने एक टोटली वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में आप लोगों को दे दूंगा। वो भी वीडियो काफी ज्यादा बढ़िया है, मैंने इसी प्रोसेसर के ऊपर बनाई थी, वो भी जाके आप देख सकते हो, काफी बढ़िया वो भी वीडियो थी। पहले ये देख लो फिर वो देखना, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो बन रही है बहुत ज्यादा कमाल की, से पूरा देखना। अब हम बात करते हैं बिलो 30,000 के, मतलब 20,000 रुपए से लेके 30,000 रुपए के बीच में कौन सा प्रोसेसर आता है। तो एक ही प्रोसेसर आता है कमाल का, जो कि हमारा AMD की तरफ से Ryzen 7 3700X थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर है, PCI Gen 4 को सपोर्ट करता है, 8 कोर 16 थ्रेड मिलते हैं, गेमिंग अल्टीमेट करवा देगा, प्रोडक्टिविटी वाला काम भी अल्टीमेट करवा देगा। बेसिकली जो इसकी USP है वो यही है कि इसके अंदर हमें 8 कोर 16 थ्रेड मिलते हैं।
आप मान लो जो हमारा Ryzen 5 3600 है और जो Ryzen 7 3700X है, गेमिंग दोनों बराबर करवा देंगे। बट अगर आप एडिटिंग जैसे काम के अंदर ज्यादा हो तो आप इसको चूज करना। अगर आप गेमिंग वगैरह में ही हो सिर्फ, तो 6 कोर 12 थ्रेड मोर देन इनफ है, Ryzen 5 3600 जाके ले सकते हो। 3700 आपको 3700X आपको तभी लेना है अगर आप एडिटिंग जैसे काम के अंदर हो, पैसा खर्च करना चाहते हो, गेमिंग भी करना चाहते हो, लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हो, तो भी ये प्रोसेसर आपके लिए बहुत ज्यादा कमाल के और लगभग हम लोगों को 27-28,000 रुपीज का देखने को मिल जाता है। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अंडर 40,000। जी हाँ, हम बहुत आगे आ चुके हैं। 40,000 रुपए के अंदर हम लोग को कौन सा प्रोसेसर बाय करना है, तो यहां पर आता है हमारा Ryzen 7 3800X। जी हाँ, अगर आप Ryzen 7 3700X ले रहे हो और तो भी वो ऐसा मतलब कोई 3700X और 3800X के अंदर बस कोर क्लॉक्स का थोड़ा सा फर्क है, तो अगर आप Ryzen 7 3700X को ओवरक्लॉक कर दोगे तो आपका 3800X बन जाएगा। जी हाँ, आप अगर उस 3700X भी ले लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, थोड़ा बहुत पैसे बचा लोगे। ये 31 या फिर 32,000 रुपीज का आता है, तो लगभग 3,000 रुपए का फर्क है, तो आप उन पैसों को बचा सकते हो। आप वही ले लो और थोड़ा सा ओवरक्लॉक कर लोगे ना उसको, तो वो 3800X ही बन जाएगा। और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक और प्रोसेसर की, जो कि आता है i7 9700K। अब ये जो प्रोसेसर है ये मैं इतना ज्यादा रिकमेंड नहीं करता। इसके अंदर 8 कोर 8 थ्रेड ही मिलते हैं। गेमिंग ये Ryzen के बराबर ही करवाएगा। Ryzen इससे सस्ते में हम लोग को डबल थ्रेड दे रहा है, गेमिंग बराबर की करवा रहा है। 3rd जनरेशन का प्रोसेसर है और PCIe Gen 4 को सपोर्ट करता है। भाई कितने सारे फायदे लेके आता है अपने साथ। AMD AM4 सॉकेट का प्लेटफॉर्म है, तो और क्या चाहिए भाई। इसलिए i7 9700K लेने का कोई फायदा नहीं बनता है इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर। और एक प्रोसेसर और आता है जो कि हमारा Core i9 9900KF। ये प्रोसेसर हमें एग्जैक्ट 40,000 रुपए का लगभग देखने को मिलेगा। 40 या फिर हो सकता है 41 का भी हो, एग्जैक्ट मेरे को नहीं पता, इसी के आसपास की इसकी प्राइस है। और इस प्रोसेसर के अंदर हम लोग को 8 कोर 16 थ्रेड मिल जाते हैं। और अगर इंटेल फैन बॉय हो, i9 9900K लेना चाहते हो, i9 लेना चाहते हो, तो आप जाके ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब हम बढ़ते हैं और भी ज्यादा आगे और बात करते हैं अंडर 50,000 रुपीज हमें क्या क्या देखने को मिल जाता है। हमें मिल जाता है Ryzen की तरफ से Ryzen 9 3900X। इसके अंदर हमें मिलते हैं फ्रीकिंग 12 कोर्स एंड 24 थ्रेड्स। जी हाँ, ये प्रोसेसर उन्हीं लोगों को लेना है जिन लोगों के पास बहुत ज्यादा ही पैसा है। भाई समझ में नहीं आ रहा क्या करें इन पैसों का, तो ले सकते हो यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। X570 मदरबोर्ड ले लेना अपने पसंद का, कोई भी बहुत महंगा वाला, किसी भी शॉपकीपर के ऊपर भाई पैसों की बरसात कर देना और ले लेना भाई Ryzen 9 3900X। मजाक कर रहा हूं भाई, कई लोगों के काम भी आ जाता है। हो सकता है अगर आप कोई बहुत ही हैवी सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हो तो उसके अंदर तो भाई आपको डेफिनेटली हेल्प कर देगा। 4K में अगर आपको वीडियोस एडिट करनी है तो भाई आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेन स्ट्रीम के अंदर 12 कोर 24 थ्रेड मिल रहे हैं, बहुत ही बढ़िया बात है। और इसके आगे भाई अब और रूमर चल रहे हैं, रूमर क्या मतलब लॉन्च हो चुका है बट इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में मेरे को नहीं पता है, जो कि हमारा Ryzen 9 3950X। इसके अंदर हमें मिलेंगे 16 कोर 32 थ्रेड। जी हाँ, कैन यू गाइस इमेजिन कि हम लोगों को मेन स्ट्रीम के ऊपर हमें 16 कोर 32 थ्रेड मिलेंगे। ये बहुत ही ज्यादा ऊंचे लेवल की बात है। और खुद सोचो यार, एक टाइम पे 16 कोर 32 थ्रेड हमें HDD प्लेटफॉर्म के ऊपर देखने को मिलता था और अब वो हमें मेन स्ट्रीम के अंदर मिल रहा है। देखते हैं यार कब आता है प्रोसेसर, ये भी आ जाएगा बहुत जल्द मार्केट के अंदर। AMD तो खैर लॉन्च कर ही चुका है इसको, ठीक है, तो बस यही बात है कि वो वेट करने वाली बात है कि वो कब आएगा। तो आई होप मैंने आपको सारी बातें इस वीडियो के अंदर बता दी है। एकदम भाई काफी लंबी भी वीडियो बन गई है और बिल्कुल बेसिक से लेके मैंने आपको सब कुछ समझाया इस वीडियो के अंदर। अब तो शायद पक्का आपका सब कुछ क्लियर हो ही गया होगा। तो मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर से यार लाइक कर देना। 200 लाइक्स का एम है इस वीडियो के ऊपर, और सब्सक्राइब भी कर लेना हमारे चैनल को, क्योंकि मैं ऐसी कमाल की वीडियोस बनाता रहता हूं। मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।